ये जो सफेद कबूतर देख रहे हो ना मेरी छत का, वो आशिक मिजाज कबूतर है। साला उड़ता ही है नहीं, एक भी कबूतर इसने छत पर छोड़ी नहीं है। और अब तो कमीना या जंगलियों को भी नहीं छोड़ता है। एक जंगली कबूतरी देखी इसने चौखट पर आकर भी बैठी थी, उसके पीछे पीछे आ गया और जोड़ा खाने के लिए मस्त आ रहा है। मेरे इस कबूतर में इतनी ठरक भरी पड़ी है ना, बस क्या ही बताऊं। इस कबूतरी के पीछे पीछे ना मानो पागल ही हो गया, दीवाना हो गया उसके पीछे पीछे। और कबूतरी इतनी बेहा उसके साथ साथ ही घूम रही है चारों तरफ। देख लो दोस्तों, अब मैं क्या ही करूं। इस कबूतर का घर का पट्टा ना होता ना, कसम से इसको इतनी दूर छोड़ कर आता, बेचारा ये भी कंफ्यूज हो जाता कि मालिक मुझे कहाँ छोड़ के चले गए। आप कुछ कहना चाहते हो इसके लिए तो कमेंट करके जरूर